वर्ड जो आपका बस चल रहा जो हर गाना में आवे? नफरत। आपकी पर्सनैलिटी में सबसे ज्यादा कौन सा गाना मैच करे? गब्बर भी नाचेगा। आपने अब तक कितने गाने लिखे हैं? ये को 50-60। आपने क्या लगा बदमाशी का गाना के फ्यूचर है? बहुत अच्छा, सुनहरा। सुनहरा। आपका फेवरेट सिंगर कौन है? गजेंद्र फोगाट। ठीक है। अगर आप एक दिन खातर किसी सिंगर की आवाज बदल पाते तो किसकी? गजेंद्र फोगाट की। ठीक है, कि ज्यादा बड़े फैन हो रहे हैं। आर्टिस्ट होने का सब तो बड़ा फायदा क्या है? पब्लिक गाड़ दे जाए। एक कौन सा आर्टिस्ट है जिसके साथ आप ड्यूट में गाना जाओ? अमित सैनी रोहतकिया कोलैब में। यूथ से एक बढ़िया सलाह। बदमाशी गाने सुनो, जिंदगी के पूरे करो, कोई जिम्मेवारी नहीं होंदी, कुछ नहीं होंदा, बेस्ट।